नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी एंड एग्जामिनेशन में। आज आपको हम बताएंगे आईटीबीपी एनिमल ट्रांसपोर्ट के बारे में। जैसा कि आप लोगों को कमेंट बहुत सारे आ रहे हैं, कई वीडियो में मेरे आए हैं और इस बार मैंने एक आज लाइव था तो लाइव में थोड़ी प्रॉब्लम हो गई, तो 3-4 मिनट के लाइव थे तो मैंने आपको सारी बातें नहीं बता पाई थी। तो उसमें आपके कमेंट थे कि एनिमल ट्रांसपोर्ट के बारे में थे, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया कि ट्रेड टेस्ट कब होगा और आपके एडमिट कार्ड कब निकलेंगे। तो ये सारी बातें और सिलेबस क्या है और पेपर, कुछ लोग कॉल करके पूछ रहे थे कि पेपर जो इसका ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन होगा, क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं। तो इन सारी बातों को मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बता रहे हैं। आप लोगों का एडमिट कार्ड कब आएगा, आप लोगों का टेस्ट होगा कि नहीं होगा, आपकी नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं है, क्या आपके पेपर ऑफलाइन है, सिलेबस क्या है, कौन कौन से आपके सिलेबस में कौन कौन सा आपके आएंगे। तो सारी बातें आप सभी लोगों को, तो मैं अब इस वीडियो में पूरी बातें बताने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को स्किप ना करें, स्किप करना चाहते हैं तो आप बाद में देख रहे हैं तो इस वीडियो को आप डाउनलोड कर लीजिए, बाद में कभी आप देख लीजिएगा। इधर चैनल पे नए हो तो चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि आईटीबी की कोई भी न्यूज़ आती है, कोई भी चीज़ रहती है तो आपको मैं इसी चैनल पे, मेरे ही चैनल पे आपको आईटीबी की सारी वीडियो मिल जाती हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आपको हम दिखा देते हैं। सबसे पहले आपका जो कमेंट था उसको मैं दिखा देता हूँ, फिर आपको हम एक एक करके बताते हैं। तो एक आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने कमेंट किया, ये मुजफ्फर जी आईटीबी बोला आईटीबी ट्रांसपोर्ट का एग्ज़ाम कब है। इन्होंने पूछा, यहाँ पर आप भी देख सकते हैं एनिमल ट्रांसपोर्ट के एग्ज़ाम बता दो भाई। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे वाले पे यहाँ पर कब है, और नीचे भी आप देख सकते हैं वाटर कैरियर की यहाँ पे सारी चीज़ें दी गई हैं। और ये अजीत जी हैं, ये यहाँ पर देख सकते हैं, और इनका ये योगेश हैं। योगेश जी पूछ रहे हैं कि इसमें एनिमल ट्रांसपोर्ट ट्रेड टेस्ट कब होने वाला है। तो इन सारी बातों का आप सभी लोगों के मैं इसका जवाब देने आया हूँ। तो चलिए मैं आपके नोटिफिकेशन पे आ चुका हूँ। आपको नोटिफिकेशन में एक एक चीज़ करके आपको बता, जैसा कि आपको पता होगा आपकी जो वैकेंसी, टोटल वैकेंसी आपकी 85 है, जिसमें मेल के लिए 72 सीटें दी हैं, जिसमें जनरल की 36 हैं, एससी के लिए 11 है, एसटी के लिए 5, ओबीसी के लिए 20 है। ऐसा फीमेल में 7 हैं, जनरल की, एससी की 2 हैं, एसटी की 1 है, ओबीसी की 3 है, टोटल मिला के 13 हैं। अब आपको नीचे ले चलते हैं, इसमें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताते हैं। और सब तो आपको सारी चीज़ें हो चुकी हैं। तो सिलेक्शन प्रोसेस आपके सबसे पहले फर्स्ट नंबर आपका आता है सिलेक्शन प्रोसेस। यहाँ पर देख सकते हैं सिलेक्शन प्रोसेस में आपका ये जो चीज़ें हैं, सिलेक्शन प्रोसेस में आपका पीटी पीएचडी पहले होगा। तो सबसे पहले आप लोगों का पीटी पीएचडी हो चुका है, ठीक है, पीएचडी आपकी हो चुकी है। दूसरा नंबर आपका आएगा रिटन टेस्ट। रिटन टेस्ट आपके OMR बेस्ड पे होंगे, ठीक है। ये OMR बेस्ड आपके ऑफलाइन पेपर हो, ना कि आपके ऑनलाइन पेपर होंगे। तो आप ये दिमाग से हटा दीजिए कि आपके पेपर कैसे होंगे। आपके पेपर ऑफलाइन होगा और आपके सिर्फ 2 ही लैंग्वेज में आपके पेपर होने वाले हैं। एक तो हिंदी में होने वाले हैं, एक हिंदी में होगा, एक इंग्लिश में होगा। ये 2 ही लैंग्वेज में आपके पेपर होंगे। ब्लू एंड ब्लैक बॉल पेन आपको 2 ले जानी है, ठीक है। और इसमें आपके जो 4 पार्ट में आपके क्वेश्चन आएंगे, जो कि आप 100 क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। ये 100 क्वेश्चन 100 नंबर करेंगे, ना कि उसमें नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं है। तो इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, आपकी इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आपका फर्स्ट नंबर एक जनरल अवेयरनेस, जनरल नॉलेज से आएंगे, जो कि आपके 25 क्वेश्चन 25 नंबर के आएंगे। मैथ से आपके 25 क्वेश्चन 25 नंबर के आएंगे। रीजनिंग से आपसे 25 क्वेश्चन 25 नंबर के आएंगे। और पार्ट डी में आपकी बेसिक नॉलेज, जो कि इंग्लिश हिंदी में से एक रहेगा, या आप इंग्लिश करना चाहते हैं इंग्लिश कर सकते हैं, हिंदी करना चाहते हैं तो इंग्लिश कर सकते, हिंदी कर सकते हैं, दोनों में से एक करना रहेगा। उसमें से 25 क्वेश्चन 25 नंबर के आएंगे। टोटल आपके 100 क्वेश्चन 100 नंबर के होंगे। तो आपकी ये बात हो गई। उसके बाद आपकी मिनिमम आपको क्वालिफाइड करना है 35% आपको जनरल एक्स को लिए, और SC ST OBC के लिए 33% नंबर लाने होंगे। ये नंबर आपको क्वालिफाई करने के लिए होता है। इस पर आपकी मेरिट लिस्ट नहीं बनती। आपकी मेरिट लिस्ट आपके कैंडिडेट के ऊपर डिपेंड करता है। कैंडिडेट जितना अच्छा नंबर लाएंगे उतना मेरिट लिस्ट आगे चली जाएगी। तो आपकी ये पास मिनिमम होती है, इससे पहले नीचे कम है तो ऑलरेडी पहले से ही फेल है। उसके बाद आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी, ठीक है। आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी, मेरिट लिस्ट बनने के बाद आपका वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। और फिर आपके मेडिकल होंगे उसके बाद, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद मेडिकल आपका होगा। तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और मेडिकल साथ में ही होता है। तो आपको 2 दिन लगते हैं। तो जैसा कि आप जिन्होंने पूछा था कि आपके जो ट्रेड टेस्ट होंगे कि नहीं होंगे, तो बिल्कुल भी आपके ट्रेड टेस्ट
नहीं होंगे। और आपके सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या है, पहले ना पीटी पीएचडी रिटन एग्जाम, आपके फिर मेरिट लिस्ट के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल, ये चीज़ें होंगे। और आपके जो एडमिट कार्ड है, एडमिट कार्ड अभी आपकी इसमें कोई फिक्स डेट नहीं रखी गई, कोई अनुमान इसमें नहीं, बस एक अनुमान लगाया जा सकता है कि आपके जो एडमिट कार्ड आएंगे इलेक्शन के कारण अभी इसमें कोई सूचना नहीं मिल पा रही। मैंने कॉल कर रखा था, उन्होंने बताया कि अभी इसमें कोई सूचना जारी नहीं की गई, अंडर प्रोसेस में है। ठीक है, तो अंडर प्रोसेस का मतलब क्या होता है, कुछ काम उस पर धीरे चल रहा है, बातचीत हो रही है। तो आपके इलेक्शन के बाद इस पर बात कुछ हो पाएगी, तभी आपको ये चीज़ बता मिलेगा। तो आप इस थोड़ा सा ध्यान रखिए, आप अभी रिटन की तैयारी करिए। और आप ट्रेड टेस्ट नहीं है, आपका ट्रेड रिटन एग्जाम है, रिटन एग्जाम के लिस्ट बनेगी, लिस्ट बनने के आपका मेडिकल देना रहेगा। तो ये बात हो गई, ठीक है। तो सारे चीज़ें जो भी आपकी डाउट से जो भी आपको पूछना था, सब कुछ आपको इस वीडियो में क्लियर हो चुका है। तो उम्मीद है आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और लोगों में भी शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पे यार पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।